अगर आप भी अपने बल्ब को एक डिमर के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, मतलब आप अपनी मर्ज़ी से बल्ब को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, तो आपने ऐसा करना है कि बल्ब की एक वायर को आपने डिमर के साथ कनेक्ट कर देना और दूसरी को आपने बटन के साथ कनेक्ट कर देना। जब आप इन दोनों को ऐसे कनेक्ट कर देंगे और तीसरी जो पावर वायर होगी उसको आपने एक वायर को आपने डिमर के साथ कनेक्ट कर देना, दूसरी को आपने बटन के साथ कनेक्ट कर देना जिसमें आपने बल्ब की वायर लगाई होगी। तो ऐसे जो आपका बल्ब होगा वो 101% आपका डिमर के साथ बल्ब कनेक्ट हो जाएगा। तो इससे आप अपने बल्ब को अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं।